أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم ظلموا أنفسهم جاءوك. صدق الله مولانا العظيم. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه محبرا وعامرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا محمد رسول الله جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے اللہ رب العالمین کی پاک بارگاہ میں تلاوت پاک کلام اور اس کے بعد پیارے محبوب مدنی تاجدار کی بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام اور میں یہ چیزیں پیش کرنے کے بعد تمام حضرات سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آستانہ لیا پتریاٹہ شریف میں نیو مری میں حاضر ہوں اس وقت. اور حضرات ذی وقار، سب سے پہلے یہ اللہ کے قرآن کی آیات کو جو میں نے پڑھا ہے، یہ ہے ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاءوک. اے محبوب، جب یہ مسلمان مومن اپنی جانوں کے اوپر ظلم کر بیٹھیں تو تیری بارگاہ میں آ کر توبہ کریں تو میں ان کی توبہ قبول کرتا ہوں. اور ان کے بعد ان کے اہل بیت اطہار تھی، اور ان کے بعد ان کے صحابہ تھے، اور ان کے بعد ان کے اولیاء تھے، اور اولیاء آج بھی زندہ اور وسطہ ہیں، اور جن کے صدقے سے اللہ رب العالمین اس کائنات کو مکمل کیا ہوا ہے، اور ان کے توسل سے یہ کائنات آج بھی چل رہی ہے. جیسے ہمارے پیر و مرشد، پیر طریقت، پیر عظمت نواز سرکار اور ان کے صاحبزادے جناب حضرت علامہ صوبان سرکار، اور جو کہ یہاں پہ پتریاٹہ شریف کے اندر الحمدللہ مکمل فی سبیل اللہ اور بے لوث لنگر تقسیم کر رہے ہیں، اور ان کے لنگر کو جو جو بندہ کھاتا ہے وہ فیض پاتا جاتا ہے. برادران اسلام، میں یہاں پہ حاضر ہوا تھا جس وقت، وہ اس وقت غالباً اگست 27 تھی 2021 تھا، اس میں میں اتنا حالات کے اندر مجبور ہو چکا تھا، میرے اوپر ایسا جادو تھا کہ جس جادو کا کوئی توڑ نہیں ہو رہا تھا. میں بڑے بڑے پیروں کے پاس، بڑے بڑے اولیاء کے پاس، جبکہ میں خود بھی اہل بیت اطہار تھا، اور خود بھی صداد تھا، اور خود بھی عالم دین تھا، حافظ قرآن تھا، عالم دین ہونے کے صورت میں یہاں پہ حاضر ہونے کا میرے ایک وجوہات تھی، جمعرات والا روز تھا، میں رو رہا تھا، روتا اتنا وقت میرا رونے میں لگ گیا کہ میں مسجد میں بیٹھا ہوں اور مسجد میں بیٹھ کے روتا، اور الحمدللہ جب میں روتا سو گیا، جیسے ہی میں سویا اور مجھے پیر و مرشد پیر عظمت نواز سرکار کی زیارت ہوئی، اور زیارت ہونے کے بعد جیسے ہی مجھے زیارت ہوئی، اس کے بعد پیر صاحب نے بولا، پیر صاحب نے مجھ سے اپنے جسم، میرے جسم پر اپنا ہاتھ پھیر کے مجھے کہتے ہیں شاہ جی پریشان نہ ہو، میرے کو علاج ہو. اور جس وقت خدا گواہ ہے میری آنکھ کھلی، وہ خواب میں نے دیکھا، میں حیران ہوتے ہوئے دیکھتا پریشان ہو گیا. اس پریشانی کے اندر مبتلا تھا کہ یہ کون سی ہستی ہے جس کے ساتھ میرا ایک تعلق بننا چاہتا ہے، یا جس ہستی کے ساتھ میں ایک اپنا رابطہ قائم کرنا چاہتا ہوں. برادران اسلام، نماز جمعہ کو پڑھایا اور میں نے اپنے ایک دوست کو کہا، چلیں یار مری
घूमने फिरने के लिए। और उसने कहा जी ठीक है शाह साहब चलते हैं। और मैंने उसको बोला भाई मेरे पास सिर्फ टोटल 350 रुपया है, इसके अलावा मेरे पास पैसे नहीं है। वो कहता है शाह साहब ऐसी कोई परेशानी नहीं, आप आ जाए बाइक ले आए। और मैं वहां से बाइक को निकाला, झेलम पेट्रोल पंप पे हम खड़े हुए और वहां पे मैंने उसको बोला कि यहाँ पे खड़े होकर हवा चेक करवा लेते हैं। वो मुझे कहता है शाह साहब हवा नहीं चेक करवाओ, पहले तेल इसके अंदर डलवाओ। तेल डलवाया, तेल डलवा के मैंने कहा मेरे पास तो इतने पैसे नहीं है, तेल इसमें काफी है। वो कहता है नहीं शाह साहब ऐसी बात नहीं है, 250 या 300 रुपए का तेल डला। उस वक्त डलवा के हम अल्हम्दुलिल्लाह रात 9 बजे यहाँ पे पहुंचे। और यहाँ पे जैसे पहुंचे तो हजरत ज़ीबकार जैसे पहुंचे बारिश हो रही थी। उस वक्त हमने अपना नंबर लिया, नंबर हमें गोगालबन 700 के करीब करीब मिला। और मैंने आस्थाने का माहौल देखा और देखने के बाद मैंने सोचा, मैंने कहा माशाल्लाह यहाँ पे तो ऐसा काम चल रहा है, इस तरह के अल्लाह के वलियों की बहुत ज़रूरत है इस दुनिया पे। और अल्हम्दुलिल्लाह वो अल्लाह के वली आज भी दुनिया पे नज़र आ रहे हैं। बरादराने इस्लाम जिस वक़्त मैं यहाँ पे पहुँचा और पहुँचने के बाद सुबह मेरा नंबर आना था, जब नंबर आया तो यहाँ पे रूहानी प्रेशन, मैंने सुना था कि रूहानी प्रेशन होता है। और जैसे ही रूहानी प्रेशन हुआ, उस रूहानी प्रेशन से कबल पहले मैं यहाँ पे बैठा था, काफ़ी बंदों का रश था, गलबन कम से कम मेरे अंदाजे के मुताबिक 4-5 हज़ार के करीब करीब बंदा वहाँ पर मौजूद था। जैसे वो बंदा मौजूद था और मुझे पीर साहब का एक किदतमंद जो है वो मुझे कहता है कि जाओ उस मौलवी साहब को बुला लाओ। जब मुझे बुलाया तो मैं आया, मैंने कहा मैं पहली मर्तबा आया हूँ, मुझे तो कोई जान पहचान नहीं है। और मैं अपना नंबर पूछ के चला गया कि मेरा नंबर कब आएगा। वो कहते हैं कि आपका नंबर अभी आ जाएगा। मैं फिर अपनी जगह पर चला गया और मैं फिर जिस वक्त अपनी जगह पर चला गया और जाके बैठ गया और फिर दूसरा बंदा मेरे पास दोबारा आया, मुझे कहता है शाह साहब आप सराय आलमगीर के इलाके से आए हैं। मैंने कहा जी। कहते हैं आपका ये नाम है, आपको पीर साहब बुला रहे हैं। और वो भाई बुला रहे हैं, वो भाई नदीम था जो के तवीज़ों के पास बैठता था और तवीज़ात का सिलसिला जो है कि हजरत पीर सोबान सरकार के हुक्म के मुताबिक वो तवीज़ देता था। और बरादरान इस्लाम जब मैं उनके पास बैठा तो पीर साहब के साथ मेरी मुलाकात बाद में हुई। और पीर साहब पीर अजमत नवाज सरकार के साहबजादे पीर सोबान अजमत नवाज, उन्होंने मुझे कहा शाह साहब आपने अभी तक क्या समझा है, अभी तक कुछ पाया है या नहीं पाया। मैंने कहा हजूर तो सब कुछ मुझे नजर आ गया है जो आपने मुझे बताया था। और बरादरान इस्लाम मैं आपसे यही दरख्वास्त करना चाहता हूँ। और बरादरान इस्लाम उसके बाद मैं यहाँ पे पहुँचा और ये चीज़ें सारी हो चुकी और पीर साहब ने मुझे कहा कि अभी तक आपको ऐसी बात नहीं महसूस हुई। मैंने कहा हजूर मैं तो आपके कदमों में गिर के भी ये सर रखूँ और दुआ करवाऊँ तो मैं आपका एहसान नहीं जुतला सकता। और बरादरान इस्लाम मेरी एक बेटी थी जिसकी उम्र कालबन 13 साल थी, उसकी नज़र भी वीक है और उसकी पिछले साल 2020 के अंदर उसके सर के इतने से लंबे बाल थे वो सारे के सारे एकदम और एक वीक के अंदर अंदर गिर गए। मैं डॉक्टरों के पास गया, मेरे पास इतने पैसे नहीं थे, 4.5-5 लाख के करीब करीब मैंने खर्चा किया मगर मुझे डॉक्टरों से कुछ फैज नहीं हुआ। मैं बड़े बड़े हॉस्पिटलों में गया, शौकत खानम में गया और म्यू अस्पताल में गया, जनरल में गया और इधर रावलपिंडी में बेनजीर हॉस्पिटल में गया, अपने इलाका के अंदर जिला गुजरात के अंदर हसीस पट्टी हॉस्पिटल है वहाँ पे गया, मुझे किसी से फैज नहीं मिला। और यहाँ से जब मैं पीर साहब के पास आया और पहला दम करवाया तो बेटी के सर पे ऊपर बाल आने शुरू हो गए। और अल्हम्दुलिल्लाह अब 4 मंथ हो चुके हैं और 4 मंथ के अंदर बेटी के ऊपर कम से कम 1.5 इंच के करीब करीब बाल आ चुके हैं और कुछ थोड़ा सा हिस्सा रह गया है। और पीर साहब ने हुक्म फरमाया कि बेटा आप थोड़ा सा उसको तेल लगाते रहो, इंशाल्लाह अजीज बेटी आपकी ठीक हो जाएगी। और मैं आखिर पे यही पैगाम देना चाहता हूँ, मैं आलम दीन हूँ, मैं अपने
घर के अंदर जामिया मस्जिद सदके या रसूल अल्लाह उसका नाम मैंने रखा हुआ है, वो बनाई अपने घर के अंदर, लोग बैठ के बनाते हैं फ्रंट पे मेन रोड के होने की सूरत पे, और मैंने वहां पे मस्जिद बनाई और मस्जिद में मैं यहाँ पे काम कर रहा था बिल्कुल बेलौंस और फीस बिल्ला। और खुदा गवाह है, जब मैं यहाँ पीर साहब के पास पहले पहुंचा, उससे कबल मेरी हंडिया जो चूल्हे में पकती थी और पाक के नीचे उतरती थी, खुदा गवाह है वल्ला बिल्ला तल्ला मुझे किसी से कोई डर खतरा नहीं सवाए अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अलावा। खुदा की कसम उठा के कह रहा हूँ कि उस हंडिया से भी स्मेल आती थी, मैं खाना भी नहीं खा सकता था, ना घर वाले ना हम। और खुदा गवाह अगर एक वक्त खाना खा लिया, दूसरे वक्त के खाने के भी तलबगार थे। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह और सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, जब से हम पीर अजमत नवाज सरकार के पत्रियाटा शरीफ न्यू मरी के अंदर हम हाजिर हुए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे घर में रिजक भी बहुत ज्यादा हो चुका है। अब मैं माल कुचाल भी रखा हुआ है, गाय रखी हुई है, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं इन जैसी हस्तियों को खराज तहसीन पेश करता हूँ, बिलखसूस पीर तरीकत पीर अजमत नवाज सरकार और उसके बाद उनके साहबजादे पीर अजमत नवाज सरकार के बड़े साहबजादे हजरत पीर सोबान सरकार, जिनका ये नाम तो एक मकाम रखता है मगर नाम के किसी तारफ के मोहताज नहीं है। बरादरान इस्लाम, इन जैसी शख्सियात का और ऐसे शख्सियात से आप लोगों को मैं पैगाम देना चाहता हूँ कि बरादरान इस्लाम यहाँ पे आए। और यहाँ पे एक बात ये है कि मुकम्मल फीस बिल्ला काम किया जा रहा है, और अल्हम्दुलिल्लाह फीस बिल्ला किसी किस्म की कोई उजरत नहीं है, कोई पैसा नहीं है कि लाख दो, 5,000 दो, 2,000 दो। और टोकन पे नंबर आएगा, जैसे टोकन लिया जाता है, अगर 502 नंबर है उससे 504 नंबर पर वजीरे आजम इमरान खान भी हो या कोई भी ऐसा हुक्मरान भी हो तो उसका 504 नंबर रहेगा, 503 नहीं आएगा और ना ही 502 आएगा। और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे बड़ी तेजी के साथ दुनिया आ रही है, और ये जो लोगड़ पीर हैं और जहाँ जहाँ ये बैठे हुए हैं, जो काटने वाले हैं, उन्होंने कभी उस्तरा रखा हुआ है, कभी छुरी रखी हुई है, कभी उन्होंने चाकू रखा हुआ है, कभी उन्होंने टोका रखा हुआ है। ओए तुम्हारे ऊपर ये हो गया, तुम्हारे ऊपर ये हो गया, काला चातू हो गया, दो बकरे ले आओ 10,000। इस्लाम, ये सब फ्रॉडी है, ये सब फ्रॉड है, ये कोई भी ऐसा काम नहीं है। और अजीजा ने ग्रामी, मैं आपको तमाम अहले सलाम को जहां जहां मेरे मुसलमान भाई दोस्त बुजुर्ग घरों में प्रॉब्लम है, तकलीफ में, कैंसर की प्रॉब्लम या शुगर की प्रॉब्लम या जादू का सिलसिला या घर में रिजक के मुतलाशी हैं, और बरादरान इस्लाम उनसे मेरी ये इल्तमास है, बरादरान इस्लाम उनसे यही इल्तमास है, यही इल्तजा है, अपने वक्त को निकालो और यहाँ पे तशरीफ लाओ, और यहाँ पे तशरीफ लाकर इस आस्थाने का माहौल देखो, और इस आस्थाने के माहौल को देख के नंबर को देखो कि कब नंबर तुम्हारा आएगा। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये दोनों बाप बेटा और बल्कि तीसरा बेटा हजरत पीर अरसलान सरकार, जो कि बैरून मुल्क के अंदर बैठ के वहाँ पे उस धरती पे काम कर रहे हैं, बरादरान इस्लाम इनको खराज तहसीन पेश करना चाहिए। और जब भी यहाँ पे जितने बंदे आते हैं, कोई गुस्से में होता है, कोई किसी हालात में होता है, कोई किसी हालात में होता है, और मुसलमानों यकीन करो इन दो हस्तियों को मैंने ऐसे देखा है, अगर कोई गुस्सा कर भी रहा है, ये गुलाब के फूल की तरह जिस तरह वो फूल खिलता है, ये उसी तरह खिल रहे होते हैं। और मुसलमानों, आपसे मेरी यही आखिर पे यही पैगाम, यही मैसेज है कि बरादरान इस्लाम, ये झूठे पीर, ये जाली पीर, ये जब फरादी पीर, इन तमाम पीरों आजाम से मुकम्मल बच जाओ और आ जाओ पीर अजमत नवाज सरकार के आस्थाने पर, और यहाँ पे अपना इलाज करवाओ। अगर किसी किस्म की भी कोई बीमारी है, और अल्हम्दुलिल्लाह रूहानी प्रेशर जो होता है उस पे लोगों के दिल जारी चलते हैं, दिलों के ऊपर अल्लाहू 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 का विर्द जारी हो जाता है। और यहाँ पे मैं अल्हम्दुलिल्लाह 4 मार्च जब मैं आया था, और यहाँ पे मैं पीर साहब के पास आकर बैत भी हो चुका था, और अल्हम्दुलिल्लाह बैत तो मैं पहले भी गोला शरीफ था और बड़े बाबूजी की सरकार हाथ में बैत की हुई थी, और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे ताबिया होना पड़ता है, और यहाँ पे मैं ताबिया भी हुआ हूँ, और हमने हदीसे
پاک کے اندر پڑا ہے کہ تین پیروں کو آپ چن سکتے ہو اور میں نے دو پیروں کو چن لیا ہے اور الحمدللہ زندگی اور موت میری ہے اور اسی آستانے پہ رہے گی۔ میں یہاں پہ آتا ہوں اور یہاں پہ آ کر ڈپٹی بھی کرتا ہوں تھوڑی بہت جو ہو سکتی ہے۔ تو الحمدللہ میں آپ سے یہی آخر پہ پھر التجا کرتا ہوں برادران اسلام، اس آستانے کے ساتھ آپ وستا ہوں اور یہاں پہ کوئی ایسا معاملات نہیں ہے کہ کوئی بندہ سکوٹی والا تنگ کرے گا یا کوئی بندہ پیر صاحب کی طرف سے کوئی تنگ کرے گا، نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ان جہلی پیروں سے بچو اور بچ کر اپنی جان کو بچاؤ۔ میں آخر پہ علامہ محمد اقبال جناح کا ایک علامہ اقبال کا میں ایک شعر پیش کرتا ہوں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوہو و قلم تیرے ہیں۔ اور آخر پہ میں شعر حضرت پیر طریقت کے حوالے سے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ لجپال پریت نو توڑ دے نہیں، پیر عظمت نواز جیسے شخص بازو پھڑ لین انہوں چھوڑ دے نہیں۔ تو اس آستانے کے ساتھ میرا یہی تعلق، یہی پیغام، اور مجھے کسی قسم کی، آج تک میں یہاں پہ آیا ہوں اور آج تک میں نے کوئی ایسا پیسہ نہیں دیا جن کو مجھے مانگا ہو یا مجھے کہا ہو کہ شاہ صاحب آپ یہاں پہ 10,000 روپیہ دیں یا 2,000 روپیہ دیں یا 1,000 فلاں کی فیس ہے یا ہمارے سکوٹی والے ان کی پے ہے۔ الحمدللہ الحمدللہ میں وضو کی علامت میں کھڑا ہو کے درود و سلام پڑھ رہا تھا اور درود و سلام کے حوالے سے میں یہی آخر پہ یہی التجا کر رہا ہوں کہ یہاں پہ میں آیا ہوں اور بے لوس فی سبیل اللہ میں نے اپنا کام کروایا۔ اب 100% نہیں، 80% میری بیٹی بھی ٹھیک ہے اور 80% ہم بالکل گھر والے بھی مکمل ٹھیک ہے اور الحمدللہ پورا نام اس رب کی ذات کا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان ولیوں کو اتنی طاقت دی ہے، صبغت اللہ ومن احسن من اللہ، اللہ نے جو رنگ لکھ دیا ہے اور یہ رنگ کو بٹانا چاہیں لکھنا چاہیں یہ اللہ کے ولی ہیں، جو رنگ لکھتے بھی ہیں رنگ مٹا بھی دیتے ہیں، ان کے توسل سے اللہ پاک نے اس دنیا کو قائم رکھا ہوا ہے۔ حدیث قدسی کے الفاظ ہیں، 40 اتاد، 1 قطب عالم اور 1 اللہ کا ولی ایٹ اے ٹائم دنیا پر موجود رہتے ہیں، دنیا چلتی ہے۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، آمین ثم آمین۔ اور آخر پہ پھر میں سلام کرتا ہوں پیر عظمت نواز سرکار کو اور ان کے صاحبزادے حضرت پیر ارسلان سرکار کو، حضرت صاحبزادہ صوبان عظمت نواز سرکار کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔